पी छाबड़ा है, मैं प्रोडक्ट मैनेजर हूँ फार्म ट्रैक का। तो आज आपके सामने पेश कर रहे हैं 6055 4 व्हील ड्राइव। यह नया ट्रैक्टर लॉन्च किया अभी कंपनी ने, 4 व्हील के साथ में आता है, आप देख सकते हो। और ये ट्रैक्टर पहले 55 HP का आता था, अभी हमने इस ट्रैक्टर को पावर मैक्स सीरीज़ के अंदर लॉन्च किया है। पावर मैक्स का मतलब है HP इसकी बढ़ गई है, इसके फीचर बढ़ गए हैं और लुक्स भी बेहतर हो गई हैं पहले से। अगर पावर की बात करें तो ये ट्रैक्टर पूरा 60 HP में आता है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसके फीचर आप देख सकते हो, यहाँ पे 3 मॉडल आएंगे पावर मैक्स सीरीज़ में। 50 HP का रहेगा पावर मैक्स में, 60 जो आज का है वो 55 HP का हो जाएगा और 60 HP का हो जाएगा। इन ट्रैक्टर्स में T20 टेक्नोलॉजी रहेगी, इंडिपेंडेंट क्लच PTO वाला ऑप्शन रहेगा। और 60 और 60-55 में कैटेगरी की सबसे ज़्यादा लिफ्टिंग कैपेसिटी 2500 kg लिफ्टिंग कैपेसिटी रहेगी। उसके साथ साथ लिफ्ट की हैवी ड्यूटी आर्म्स हो जाएंगी, लोअर लिंक हैवी हो जाएंगे। प्लेटफॉर्म हमने बड़ा कर दिया ऑपरेटर के कंफर्ट के लिए। हीट शील्ड दी है ताकि ड्राइवर के पैरों को गर्म हवा ना जाए। हैवी ड्यूटी, इस श्रेणी में सबसे हैवी ड्यूटी EPI इस ट्रैक्टर में आपको मिलेगा। और मल्टी स्पीड रिवर्स PTO का ऑप्शन भी रहेगा, जो इकोनॉमिकल PTO वाले उपकरण हैं जैसे अल्टरनेटर, वाटर पुली, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हो। जैसा मैंने आपको बताया था, ये ट्रैक्टर 60 HP का हो गया है। इस पर हम यहाँ पे लिख भी रहे हैं कि पूरा 60 HP का, कोई कैटेगरी नहीं, पूरा 60 HP का ट्रैक्टर मिलेगा। ठीक है, इसका इंजन आप देख सकते हो। हीट शील्ड यहाँ पे दी है हमने। हीट शील्ड क्या करती है कि ड्राइवर की तरफ जाने वाले गर्म हवा को रोकती है। प्लेटफॉर्म हमने पहले से बड़ा कर दिया है ताकि ऑपरेटर सारा दिन बैठ के भी अगर काम करे तो उसको थकावट ना महसूस हो। इंडिपेंडेंट PTO क्लच दिया हुआ है यहाँ पे, ताकि PTO ऑपरेटेड जो उपकरण है वो आप आसानी से चला सको। हाथ में क्लच है ड्राइवर के तो वो आसानी से इसका उपयोग कर पाएगा। और ये पहला ट्रैक्टर है जिसमें LED हेडलैम्प आते हैं। श्रेणी में कोई भी ट्रैक्टर ऐसा नहीं है जिसमें LED हेडलैम्प आते हैं। तो इसकी लिफ्ट की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, इसकी लिफ्ट हमने हैवी कर दी है, 2500 kg की लिफ्ट कर दी है। इस श्रेणी में सबसे ज़्यादा लिफ्टिंग कैपेसिटी 60 HP के ट्रैक्टर में 2500 kg इस ट्रैक्टर में हम आपको पेश कर रहे हैं। इसके साथ आप देखोगे इसकी आर्म्स, जो लिफ्ट आर्म्स है वो भी हैवी हो गई हैं। लोअर लिंक आप देखोगे तो ये भी हैवी हो गए हैं। ठीक है, और जो इसका EPI बैकएंड जो मैं आपको बता रहा था कि कैटेगरी में सबसे हैवी है, वो भी इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है। इन सारी खूबियों के साथ ये ट्रैक्टर कस्टमर के पास जाएगा। और हम बोलते हैं कि जैसे 2 व्हील जो एक ट्रैक्टर होता है, एक 2 व्हील 4 व्हील उसके मुकाबले 10 HP ज़्यादा काम करता है। तो ये अगर 60 HP का है तो ये 2 व्हील के 70 HP के बराबर काम करेगा। और कंपनी इस ट्रैक्टर में हमारे कस्टमर्स को 5 साल की वारंटी भी दे रही है। और साथ ही साथ ये ट्रैक्टर हमारा एक ख़ास फीचर है जिसको हम बोलते हैं केयर 24/7। उसको हम बोलते हैं रखे। टायर साइज इस ट्रैक्टर का आपको 16/9/28 मिलेगा पीछे वाला, और आगे वाला 9/5/24 का मिलेगा। और इस ट्रैक्टर में कंपनी एक खास फीचर दे रही है जिसको हम केयर 24/7 बोलते हैं। उसको हम बोलते हैं रखे ख्याल ऐसे माँ, बिल्कुल माँ जैसे। मतलब ऑपरेटर को अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है ट्रैक्टर में, तो यहाँ पे हमने एक बटन दिया हुआ है ट्रैक्टर के अंदर। उस बटन को 15 से 20 सेकंड तक जब ऑपरेटर दबा के रखेगा तो कंपनी की तरफ से उसको बैक कॉल आएगी। कंपनी का जो टेक्निकल अधिकारी है वो उससे प्रॉब्लम को समझेगा ऑपरेटर से, कस्टमर से, और 24 से 48 घंटे में हमारी कंपनी से एक बंदा आएगा जो ऑपरेटर की जो समस्या है उसका समाधान करेगा। तो कंपनी का बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। कंपनी ये नई जो सीरीज़ लेके आ रही है, इससे कंपनी चाहती है कि कस्टमर जो है ज़्यादा से ज़्यादा फीचर रिच हो सके और इस ट्रैक्टर को चलाए। यही हमारी आशा है, ये ट्रैक्टर अच्छा करे मार्केट में। धन्यवाद।